गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी डिस्कस द थ्योरम लेट एन बी अ नॉन जीरो नॉन लीनियर स्पेस एंड एम इज द सेट ऑफ ऑल दोज एलिमेंट्स ऑफ एन फॉर विच नॉम एक्स इज इक्वल टू वन. देन प्रूव दैट एन इज अ बनाक स्पेस इफ एंड ओनली इफ एम इज कम्प्लीट. रिजल्ट बोथ साइडेड हमें प्रूव करना है. फर्स्ट पार्ट में हम लेके चल रहे हैं एन इज अ बनाक स्पेस. Now to prove M is complete, M को complete show करने के लिए हमें क्या दिखाना पड़ेगा कि हम कोई भी Cauchy sequence consider करें M के points की और वो अगर M के ही points को converge कर जाती है तो space आपका कैसा हो जाएगा, complete हो जाएगा. Let Xn be any Cauchy sequence in M. Then norm Xn is equal to 1 for all N. Xn जो हमने Cauchy sequence consider की है वो M के points के लिए है और M में कौन से पॉइंट्स थे, N के वो पॉइंट्स थे जिसके लिए नॉर्म क्या हो, इक्वल टू 1 हो. सिंस M इज सबसेट ऑफ N, सो सीक्वेंस Xn इज Cauchy सीक्वेंस इन N. M इज नथिंग बट अ सबसेट ऑफ N. हियर वी कंसीडर Xn इज अ Cauchy सीक्वेंस इन M, सो Xn इज आल्सो अ Cauchy सीक्वेंस इन N, बट N इज अ बनाक स्पेस. बनाक स्पेस है तो N क्या हो गया आपका, कंप्लीट. If N is complete, then every Cauchy sequence is convergent in N. So, sequence Xn is convergent in N. If this sequence convergent in N, so it converges to some point of N. Say, it converges to some point X of N. So, there exists a point X belonging to N, such that limit N tending to infinity, Xn is equal to X. Now, norm X is equal to norm. Now putting the value of x, x की वैल्यू क्या है आपके पास, लिमिट n टेंडिंग टू इन्फिनिटी xn. Now this is equal to limit n tending to infinity norm xn. यहाँ हमने लिमिट बाहर शिफ्ट कर दी बिकॉज norm इज अ कॉन्टिन्यूस फंक्शन. अगर कोई भी फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो हम लिमिट को अंदर और बाहर शिफ्ट कर सकते हैं. तो ये आ गया आपका लिमिट n टेंडिंग टू इन्फिनिटी norm xn. And this is equal to 1 because norm xn is equal to 1 for all xn, because xn is a Cauchy sequence of points of M. And for every point of M, norm xn is equal to 1. So limiting value is also equal to 1. So norm x is equal to 1. X is a point of N for which norm x is equal to 1. So by definition, x belongs to M. So sequence xn, which is a Cauchy sequence in M, here converges to some point of M. So M is complete because sequence xn is arbitrary Cauchy sequence in M, which converges to some point of M. So M is complete. Now we do the converse part. Now suppose M is complete and to prove N is complete. N को हमें show करना था बनाक space है, but it is given N is a non-linear space. So to show बनाक space, it is sufficient to prove N is complete. अब N को complete show करने के लिए फिर हम क्या consider करें, N में के points की हम Cauchy sequence consider कर लें. Let Xn be any Cauchy sequence in N. So for two positive integers M and N, mod norm Xn minus norm Xm is less than equal to mod of this. यहाँ हम result use कर रहे हैं, ये result हम already discuss कर चुके हैं. This is less than equal to norm Xn minus Xm. ये तो यहाँ result use किया. And norm Xn minus Xm tends to zero as Nm tends to infinity by definition of Cauchy sequence, because Xn is a Cauchy sequence in N. So norm Xn minus Xm tends to zero as Nm tends to infinity. Now we get mod of this term is also tends to zero as Nm tends to infinity. So here हमारे पास रिजल्ट क्या बन गया, norm xn is a Cauchy sequence. अब जो ये सीक्वेंस है, ये कौन सी, norm xn, ये सीक्वेंस आपकी कैसी बन गई, Cauchy sequence बन गई. अब ये सीक्वेंस किस कैसे एलिमेंट्स की है, norm लेने के बाद जो भी एलिमेंट आता है वो आपका क्या आता है, एक रियल नंबर. तो norm xn जो ये सीक्वेंस बनी आपके पास, ये सीक्वेंस किसकी बनी, रियल नंबर की सीक्वेंस बन गई. और ये सीक्वेंस क्या हो गई, बाई डेफिनेशन Cauchy सीक्वेंस है. अब रियल नंबर्स की सीक्वेंस है तो R इज अ सेट ऑफ रियल नंबर्स, R के पॉइंट्स की सीक्वेंस है. दिस इज मींस norm xn इज अ Cauchy सीक्वेंस इन R, बट R इज कंप्लीट, वी हैव ऑलरेडी स्टडीड इन ग्रेजुएशन क्लासेस. सो norm xn सीक्वेंस, norm xn इज कन्वर्जेंट इन R बिकॉज R इज कंप्लीट, सो एवरी Cauchy सीक्वेंस इन R इज कन्वर्जेंट. सो दिस सीक्वेंस इज कन्वर्जेंट इन R.
अगर ये सीक्वेंस आर में कन्वर्ज कर रही है तो आर के किसी ना किसी पॉइंट को ही कन्वर्ज करेगी, मीन्स किसी ना किसी रियल नंबर को कन्वर्ज करेगी। यहाँ वो रियल नंबर हमने क्या कंसिडर कर दिया, एल्फा, दैट इज लिमिट एंड टेंडिंग टू इन्फिनिटी नॉर्म एक्स एन इज इक्वल टू एल्फा वेयर एल्फा बिलोंग्स टू आर। नाउ डिफाइन वाई एन इज इक्वल टू एक्स एन बाय नॉर्म एक्स एन। अब हम वाई एन डिफाइन कर रहे हैं, वाई एन क्या डिफाइन किया हमने, एक्स एन बाय नॉर्म एक्स एन। ये ऐसे डिफाइन किया गया है कि अगर हम वाई एन का नॉर्म लें तो वो वैल्यू क्या आ जाए, वन आ जाए। नाउ टेकिंग नॉर्म ऑफ वाई एन का नॉर्म लोगे तो मीन्स नॉर्म ऑफ दिस टर्म, और इस टर्म का जब नॉर्म लोगे आप तो क्या लिख सकते हो, इसको नॉर्म ऑफ एक्स एन बाय नॉर्म ऑफ एक्स एन विच इज इक्वल टू वन, मीन्स वाई एन का नॉर्म क्या आ गया आपके पास, वन। स्टूडेंट्स हेयर वन स्टेप इज मिसिंग, मैं आपको वो स्टेप जो है वो लिख कर भेज भी दूंगी, वो स्टेप है नाउ हेयर वी कंसिडर नॉर्म वाई एन माइनस वाई एम। कॉशी सीक्वेंस हम कंसिडर कर मतलब हम लेना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम कंसिडर कर रहे हैं नॉर्म वाई एन माइनस वाई एम, ठीक है। फिर वाई एन की वैल्यू हम पुट कर रहे हैं उसमें एक्स एन बाय नॉर्म एक्स एन माइनस वाई एम की वैल्यू एक्स एन बाय नॉर्म एक्स एम, और उस सारे का नॉर्म हमने यहाँ कंसिडर किया है। फिर हमने इसमें एक टर्म जो है वो एड भी की है और सब्ट्रैक्ट भी, वो टर्म क्या है हमारी एक्स एन बाय नॉर्म एक्स एन टर्म, हमने एक्स एन बाय नॉर्म एक्स एन टर्म जो है वो हमने एड भी किया और सब्ट्रैक्ट भी की है। नाउ कंबाइनिंग द फर्स्ट टू एंड लास्ट टू टर्म्स एंड यूजिंग द रिजल्ट नॉर्म ए प्लस बी इज लेस देन इक्वल टू नॉर्म ए प्लस नॉर्म बी, वी गेट दिस रिजल्ट। नाउ दिस इज इक्वल टू, इसको हम सेपरेट कर रहे हैं, रिजल्ट यूज कर रहे हैं नॉर्म ए इंटू बी इज इक्वल टू नॉर्म ए इंटू नॉर्म बी, तो ये हमारे पास आ गया नॉर्म एक्स एन और ये आ गया नॉर्म एक्स एम माइनस नॉर्म एक्स एन डिवाइडेड बाई नॉर्म एक्स एन बाई नॉर्म एक्स एम मोड प्लस नॉर्म एक्स एन माइनस एक्स एम, ये टर्म हमने एज इट इज लिखी हुई है। नाउ फ्रॉम हेयर नॉर्म एक्स एन से नॉर्म एक्स एन आप कैंसिल कर सकते हैं तो ये रिजल्ट आ गया, प्लस सेकेंड टर्म आपकी एज इट इज चल रही है। नाउ दिस इज लेस देन इक्वल टू, नाउ अगेन यूजिंग द रिजल्ट मोड ऑफ नॉर्म ए माइनस नॉर्म बी इज लेस देन इक्वल टू नॉर्म ऑफ ए माइनस बी, यानी ये रिजल्ट हमने दोबारा से यूज किया है, ये टर्म आ गई, सेकंड टर्म आपकी एज इट इज चल रही है, फर्स्ट और सेकंड टर्म आपकी सेम हो चुकी है, सो दिस इज इक्वल टू टू टाइम्स ऑफ नॉर्म एक्स एम माइनस एक्स एन डिवाइडेड बाय नॉर्म एक्स एम एंड दिस टेंड्स टू जीरो एज एन एम टेंड्स टू इनफिनिटी बिकॉज एक्स एन इज अ कॉशी सीक्वेंस इन एन। इफ एक्स एन इज अ कॉशी सीक्वेंस इन एन सो नॉर्म एक्स एम माइनस एक्स एन टेंड्स टू जीरो एज एन एम टेंड्स टू इनफिनिटी, अगर ये टर्म न्यूमरेटर आपका जीरो को टेंड कर रहा है तो ये होल टर्म आपकी जीरो को टेंड करेगी एज एन एम टेंड्स टू इनफिनिटी बिकॉज नॉर्म एक्स एम इज अ रियल नंबर। नाउ दिस इंप्लाइज लेफ्ट हैंड साइड में क्या कंसिडर किया हुआ था हमने, नॉर्म वाई एन माइनस वाई एम मीन्स नॉर्म वाई एन माइनस वाई एम इज ऑल्सो टेंड्स टू जीरो एज एन एम टेंड्स टू इनफिनिटी, दिस मीन्स वाई एन इज अ कॉशी सीक्वेंस इन एम। अब ये एम के पॉइंट्स की सीक्वेंस क्यों आई हुई है, क्यों लिखा हमने कि एम के पॉइंट्स की सीक्वेंस है, बिकॉज नॉर्म वाई एन इज इक्वल टू वन फॉर ईच एन, हर एलिमेंट का नॉर्म क्या है, वन है, सो दिस इज अ कॉशी सीक्वेंस इन एम। बट एम इज कंप्लीट, लेकिन हमें गिवन है कि एम कंप्लीट है, सो एवरी कॉशी सीक्वेंस इज कन्वर्जेंट इन एम, सो सीक्वेंस वाई एन इज कन्वर्जेंट इन एम। सीक्वेंस वाई एन एम में कन्वर्ज कर रही है तो एम के किसी ना किसी पॉइंट को ही कन्वर्ज करेगी, दैट इज देयर एग्जिस्ट वाई बिलोंग्स टू एम सच दैट लिमिट एंड टेंडिंग टू इनफिनिटी वाई एन इज इक्वल टू वाई। नाउ दैट इज लिमिट एंड टेंडिंग टू इनफिनिटी एक्स एन बाय नॉर्म एक्स एन, ये जस्ट हमने वाई एन की वैल्यू पुट की है जो हमने कंसिडर की थी, दिस इज इक्वल टू वाई। नाउ दिस इंप्लाइज लिमिट एंड टेंडिंग टू इनफिनिटी एक्स एन इज इक्वल टू एल्फा वाई, ये नॉर्म एक्स एन ऑन टेकिंग लिमिट, ये जो सीक्वेंस एक्स एन जो सीक्वेंस थी नॉर्म वाली जो सीक्वेंस थी ये हमारी आर में आ गई थी ना ये सीक्वेंस हमारी, और ये सीक्वेंस कन्वर्जेंट थी बिकॉज आर इज कंप्लीट होने के कारण, ये सीक्वेंस किसको कन्वर्ज कर रही थी, अल्फा को कन्वर्ज कर रही थी, तो ये लिमिट एंड टेंडिंग टू इन्फिनिटी नॉर्म एक्स एन की वैल्यू हमारी अल्फा है जो राइट साइड में जाकर न्यूमरेटर में आके मल्टीप्लाई हो चुका है एंड दिस बिलोंग्स टू एन, सो एवरी कॉशी सीक्वेंस इन एन इज कन्वर्जेंट इन एन। हम लेके क्या चले थे, कॉशी सीक्वेंस लेके चले थे एन में और वो एन के ही किसी पॉइंट को क्या कर गई, कन्वर्ज कर गई, सो एन इज अ, एन क्या बन गया आपका कंप्लीट स्पेस हो गया, और एन जो है आपका नॉन लीनियर स्पेस गिवन ही था आपको, तो एन क्या बन चुका है आपका बनाक स्पेस बन चुका है, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स नाउ नेक्स्ट वी डिस्कस इन नेक्स्ट लेक्चर।